हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे जो है डैमेज पेन ड्राइव या मेमोरी कार्ड को रिपेयर कर सकते हो। कभी कभार क्या होता है कि आजकल बहुत सारे जन मेमोरी कार्ड या फिर पेन ड्राइव यूज़ करते हैं। मेमोरी कार्ड कौन सा, अपना कैमरे का मेमोरी कार्ड यूज़ करते हैं। तो कभी कभार क्या होता है कि आपका पेन ड्राइव या फिर मेमोरी कार्ड करप्ट हो जाता है या फिर लगता नहीं है, तो सपोर्ट नहीं करता लैपटॉप में। तो ऐसे ऐसे टाइम पे क्या करें, पेन ड्राइव आपका डैमेज हो जाता है तो क्या उसको रिपेयर कैसे करें। या फिर क्या करते हैं, कोई मार्केट से ना पेन ड्राइव खरीद के लेके आता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो डैमेज है, तो उसे रिपेयर कैसे करें, मैं आज वही आपको बताने वाला हूँ। तो भाई वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें, एंड तक देखें। उसमें बहुत सारी कमांड्स अच्छे से देखें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।